हाय फ्रेंड्स, क्या आप सर्दी, खांसी या जुकाम से परेशान हैं? तो इसके लिए हमारे पास है होम रेमेडी। इसे हम आसानी से घर पर बना भी सकते हैं और बच्चों से लेकर बूढ़े तक इसे आसानी से ले भी सकते हैं। तो आइए जाने इसे कैसे बनाएं। मैं डॉक्टर सीमा मिश्रा डेकोरेट्स रेस्टा से आपको स्वागत करती हूँ। हमारा स्वर्ग हमारा घर में। आइए देखें कैसे बनाए काढ़ा, बस 1 मिनट में। और इसके लिए आपको चाहिए तुलसी की पत्ती, सौंठ यानी सूखी अदरक, पिपली यानी लॉन्ग पेपर, मुलेठी, काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर, लौंग, दालचीनी, अजवाइन, जगरी यानी गुड़, काला नमक, शहद यानी हनी और पानी। तो आइए देखें इसे कैसे बनाएं। केवल शहद यानी हनी को हम अलग कर रख देते हैं क्योंकि हम इसे बाद में यूज करेंगे। सबसे पहले 1 गिलास पानी लेंगे और इसे बॉईल करेंगे। फिर एक कंटेनर में हम डालेंगे बॉइल्ड वाटर और बाकी सब इंग्रेडिएंट्स। याद रखिए, केवल हनी को छोड़कर बाकी 11 इंग्रेडिएंट्स आपको डालनी होगी। फिर मीडियम आंच में इसे 1 मिनट तक हमें बॉईल करनी होगी। तो ये आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा रेडी है ना। इसे बनाना आसान। तो इसे कैसे यूज करेंगे आइए जाने। काढ़ा को बनाने के बाद ठंडा होने के बाद इसे छन्नी में हम छान लेंगे। इसी काढ़ा डिकॉक्शन को आप फ्रिज में भी रख सकते हैं और 1 हफ्ते तक इसे यूज कर सकते हैं। बस यूज करने टाइम इसे थोड़ा गुनगुना गरम कर दीजिए और उसके बाद 1 चम्मच हनी यानी शहद इसमें ऐड कर दीजिए। तो दोस्तों, यह काढ़ा आप आसानी से अपने ही घर पर अपने लिए और अपने अपनों के लिए जरूर करिए और एनी क्वेरीज हो तो हमें शेयर करिए। सर्दी खांसी को दूर भगाइए और स्वस्थ रहिए। और ये सब इंग्रेडिएंट्स के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।